स्वागत है आपका ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज चैनल में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज चैनल के आज सुबह की इस बड़ी खबर में। सभी को बताना चाहेंगे, कल शाम को हमारे पास झारखंड के मीडिया प्रभारी भाई हैं, उन्होंने एक वीडियो भेजा था जो कि सदन में एक महोदय जी बहुत तेजी के साथ आंगनबाड़ी सहायिका, मिनी आशा, रसोईया, इन सभी वर्गों के जो निचले तबके में दबे हुए बेचारे कर्मचारी हैं, जिनको हमेशा सरकार लालच देती है और उनके लालच का भरपूर फायदा वोट लेने का जो सरकार उठा रही है, जिसके बारे में बहुत ही तेजी के साथ ये महोदय जी आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, इन्होंने बात को महोदय के सामने रखा है। अब ऐसे में आप लोगों को बताना चाहेंगे, ये वीडियो, ये पूरा का पूरा वीडियो यदि आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि ऐसे ही लोगों को जो है सदन में जाना चाहिए और सदन में ऐसे ही लोगों की जरूरत भी है। और यहां पर कहना चाहूंगा कि आप सब भाई बहन यदि इस वीडियो को पूरा देखना चाहते हैं तो सुधांशु पटेल चैनल पर जाएं, यूट्यूब पर सुधांशु पटेल चैनल पर जाएं। ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज चैनल तो आप पर वीडियो ये देख रहे हैं आज, और ऑल इंडिया पर नहीं, मैंने कहा था दोनों चैनलों को सब्सक्राइब करके जोड़ लीजिए, दोनों जगह वीडियो आते रहेंगे। क्योंकि जो वैसे वीडियो होते हैं किसी अन्य चैनलों के या इधर उधर से आते हैं, उनको सुधांशु पटेल चैनल पर मैं डालने की कोशिश ज्यादा करता हूं, क्योंकि ऑल इंडिया को सुरक्षित रखना भी हमारी जिम्मेदारी है। यहां पर कहना चाहेंगे आप लोगों को कि इस वीडियो को जाकर के एक बार जरूर देखिए, रिक्वेस्ट है सभी से, क्योंकि जो आप देखेंगे ना तो आपके अंदर से खुद ही फीलिंग आएगी कि ऐसे ही लोग यदि इतनी मजबूती के साथ आंगनबाड़ी वर्कर और सभी महिलाओं के जो है मानदेय की आवाज को उठाते हैं, राज्य कर्मचारी का दर्जा देने के लिए उठाते हैं, तो यहां पर आप लोगों को लगेगा कि इन भाई को जो है बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहिए और इनसे दोबारा जो कोशिश करनी चाहिए और भी लोगों को ऐसे ही सदन में आवाज उठाने के लिए। तो यहां पर उम्मीद करते हैं सुधांशु पटेल चैनल पर आप लोग अभी अभी जाएंगे और सुधांशु पटेल चैनल पर इस वीडियो को भी देखेंगे जाकर के, और उसे सब्सक्राइब भी करके जो अपनी नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेंगे। अब चलते हैं आगे की जो खबरें हैं उन पर हम चर्चा करने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले हमने आप लोगों को यही बताया है कि यह वीडियो सुधांशु पटेल चैनल पर पूरा पड़ा है, उन्हीं के शब्दों में सुनिए वो क्या कह रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। आगे कहना चाहूंगा, हमारे पास जो खबर है वो आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों ने उत्पीड़न के विरुद्ध बुलंद की है अपनी आवाज। तो यहां पर सिद्धार्थनगर जनपद से आंगनबाड़ी वर्कर हैं, उनकी आवाज आप लोगों की स्क्रीन के सामने दिख रही है। लिखा है, बैठक को संबोधित करते अयोध्या प्रसाद चौधरी हैं, उपस्थित आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहने। तो यहां पर वहां पर भी जो है आवाज सिद्धार्थनगर में भी उठाई गई। अब जगह जगह आंगनबाड़ी की समस्याएं हर जगह है, तो ऐसे में आवाज भी आंगनबाड़ी वर्कर हर जगह उठाती हैं। कहीं अपने वहां पर 2 बोतल जो है सीसी वगैरह, ब्लड वगैरह भी डोनेट बहनों ने किया है। ये सब चीजें भी हमारे पास देखने में आई है। इस चीज को लेकर के भी सुधांशु पटेल चैनल पर एक वीडियो मेरा आएगा, इसीलिए रिक्वेस्ट करता हूं सुधांशु पटेल चैनल को भी जाकर के आप सब सब्सक्राइब कर लें। यदि आज ही सब लोग कर लेंगे तो उम्मीद करते दोनों जगह बढ़िया से बढ़िया खबरें लाने का मैं प्रयास करता रहूंगा। और आगे देख सकते हो, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश के जो है शाखा सिद्धार्थनगर के बैनर तले जिले के विभिन्न बाल विकास परियोजना में कार्यरत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका ने जिला अध्यक्ष है उनकी जो नीलम पांडे जी, उनकी अध्यक्षता में स्थानीय जो है सिंहेश्वरी मंदिर के परिसर में बैठक किया गया था। तो वहां पर जो है मुख्य अतिथि महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी जनपद शाखा संत कबीर नगर के जो संरक्षक है अयोध्या प्रसाद चौधरी, वो आए थे। अब ऐसे में आप लोगों को बताना चाहेंगे, आंगनबाड़ी वर्करों की समस्याएं आप लोगों से छुपी नहीं है, तो बार बार समस्याओं का बखान करना भी ठीक नहीं लगता, लेकिन आप लोग अपनी समस्याओं को कमेंट बॉक्स में जरूर छोड़ सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, और भी जो बहनों की समस्याएं हैं हम उन पर इस वीडियो में खासकर चर्चा करने वाले, और दोपहर को एक बढ़िया सा वीडियो प्री प्राइमरी को लेकर के हम फिर लाने वाले एक नई अपडेट के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ ऑल इंडिया और सुधांशु पटेल दोनों चैनलों पर, और दोनों चैनलों से सही सही और सच्ची जानकारी आप लेते रहें। फिलहाल के लिए यहां पर आंगनबाड़ी वर्कर की जो समस्याएं हैं जगह जगह देखिए, शायद हो सकता है आपकी भी समस्या उनमें से एक हो। यहां पर लिखा है, हमारे पास एक आंगनबाड़ी बहन है, उनका कहना है सर मैं जो है अहिरी ब्लॉक शायद लिखा हुआ है और अहिरोरी वगैरह से है वो। तो यहां पर उनका कहना है कि हमारे यहां आंगनबाड़ी केंद्र का निर्माण वगैरह होना था, वो 2 वर्ष से जो है अधूरा पड़ा है। सीडीपीओ से शिकायत भी की है लेकिन कुछ हो नहीं रहा है, और सर इसे यूट्यूब पर दिखाने की कृपा करें या दिखाएं प्लीज। तो जैसा कि आप देख सकते हो विनती बहनों ने की है। अब हमारा दिखाने का यहां पर फर्ज है, लेकिन दिखाने से समस्या सॉल्व नहीं होगी। हम बताना चाहेंगे आपको कि आपके वहां 2 वर्ष से आखिर आंगनबाड़ी केंद्र क्यों नहीं बन रहा। पैसे की रकम जो है आ चुकी, बजट यानी कि वो सब कुछ मिल चुका जिसके अंडर बनना था। अब वो पैसे का बंदरबाट करके इधर उधर फैला चुके होंगे, अब इसीलिए वो निर्माण कार्य अधूरा पड़ा है। अन्यथा पैसे जेब में होते, बनाना चाहते तो 1 साल बहुत होता है किसी भी चीज को बनाने के लिए, वो भी आंगनबाड़ी भवन जिसे बनाने के लिए मात्र 1 महीने और 2 महीने
महीने का समय मुश्किल से लगेगा, यदि चाहे जितनी लापरवाही के साथ सरकारी काम किए जाए फिर भी। लेकिन यहां पर 2 वर्ष हो चुके हैं, ये यही दर्शाता है कि आपके वहां पर भ्रष्टाचारी है और इन पैसों का बंदरबांट शायद हो चुका हो, इसी वजह से सीडीपीओ महोदय भी कुछ नहीं बोल रही है, वरना आपके विभागीय अधिकारियों को इस पर एक्शन लेने की जरूरत थी। आगे कहना चाहूंगा, एक और आंगनबाड़ी बहन है, उनका मैसेज आया है, 22 फरवरी को आया था। उन्होंने कहा, भैया जी सुधांशु नमस्कार, ये मैसेज उन्होंने भेजा है। जितनी मेहनत आप करते हो इतनी मंत्री शायद विधायक सोचो, ये लोग यदि करें तो आंगनबाड़ी के भी दिन अच्छे हो जाएं। फिर इंटर और लिखा हुआ इंटरनेशनल चैनल वाले भी जो है कुछ नहीं सोच रहे हैं, भैया आप बहुत कुछ कर रहे हो और मैं आपकी दोनों टाइम न्यूज सुनती हूं। गायत्री देवी, कार्यकर्ता, विकास खंड विधुना जनपद औरैया से। तो बहुत बहुत धन्यवाद बहन को और ऐसे उन सभी भाई बहनों को जो डेली वीडियो सुबह शाम और दोपहर जितने भी आते हैं सभी वीडियो देखते हैं और दोनों चैनलों से जुड़े हुए हैं, ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज चैनल और हमारा पर्सनल सुधांशु पटेल चैनल, क्योंकि दोनों चैनलों पर वीडियो आते हैं। वहीं पर अगली समस्या आप देख सकते हैं, गजेंद्र सिंह भाई है, उन्होंने मैसेज किया कि भाई साहब नमस्कार, मैं आंगनबाड़ी सहायिका डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरनगर से, ब्लॉक शायद कथौली लिखा हुआ, वहां से वो बात कर रहे हैं। उनका कहना है योगी सरकार ने जो 1500 रुपए बढ़ाए थे उसमें जो है जो उनका कहना है कि मुझे आंगनबाड़ी का कार्य करना पड़ रहा है और उसमें जो है उसने मुझे कितने पैसे उनका कहना है मिलेंगे, तो उसमें बात कर रहे हैं, लेकिन लिख दिया है उन्होंने उसने। तो ऐसे में बताना चाहेंगे, वो पैसे पूछ रहे हैं 1500 के बारे में जो योगी सरकार ने बढ़ाए थे उसमें इनको कितने मिलेंगे। तो बताना चाहेंगे कि वीडियो हमने ऑल इंडिया पर डाल रखा है जिसमें बताया था कि प्रोत्साहन राशि पाने के लिए दरअसल किन किन शर्तों से आपको गुजरना पड़ेगा और कितनी शर्तें कितने % पूरी होने पर आपको कितना पैसा मिलेगा। तो इन सब चीजों को लेकर के आपको मैं यही सलाह देना चाहूंगा, आप ऑल इंडिया पर उस वीडियो को सर्च करें, देखें और जाएं, क्योंकि जहां से आप वीडियो देखते हैं वहां पर लिखा भी होता है ऑल इंडिया थोड़ा, जहां से सब्सक्राइब करते हो ना वहीं पर यदि आप टच कर दोगे तो आप ऑल इंडिया पर सीधा चैनल पर पहुंच जाओगे। वीडियो पोर्शन में जाइए, सभी वीडियो मिलेंगे और उसके बाद आप वीडियो आसानी से ढूंढ सकते हो। आगे हमारे पास यूपी नाम से हुआ एक कोई बहन है, उनकी समस्या आपको बताते हैं। उन्होंने कहा, भैया जी नमस्ते, भैया जी जिला मुरादाबाद, ब्लॉक मूड़ा पांडे वगैरह से हैं और हमारा 7 जो है लिखा हुआ है, हमारा 7-8 महीने हो गए, 7-8 लिखा हुआ, लेकिन ये 60 और 8 वो कहना चाहती है, 7 और 8 महीने। वहां पर उनकी मानदेय की समस्या है, पैसा उनका नहीं आ रहा, जैसा कि आपने सुना भी होगा, मूड़ा पांडे वगैरह ब्लॉक जो मुरादाबाद में, वहां पर आंगनबाड़ी आए दिन अखबारों में अपने मानदेय की समस्या को लेकर के परेशान है और ऐसे में आवाज भी चैनल के माध्यम से कई बार लगाई जा चुकी है। और वहां पर आपकी डीपीओ महोदय, हमने इन बहन को कहा कि डीपीओ महोदय से बात करें, शायद अकाउंट वगैरह लिंक ना हो इस चीज को लेकर के, और सुपरवाइजर से यदि आप पूछेंगे तो वो हमेशा आपको गोल मटोल करेंगे, क्योंकि उनको कोई खबर नहीं होती मानदेय की कि आपका कब आएगा, क्या समस्या क्या नहीं है, उन्हें कुछ नहीं पता होता है। तो आप डीपीओ से बात करें, वो आपकी समस्याओं की परेशानी जो है सॉल्व कर देंगी। आपके ब्लॉक पर जितनी भी बहनें होंगी जिनकी जो समस्या होगी, अकाउंट लिंक नहीं होगा तो हो सकता है यही समस्या 8 महीने बहुत होते हैं, या अन्य कोई समस्या होगी तो उसका भी वो जवाब देंगी। तो यहां पर कहना चाहूंगा, आप मूड़ा पांडे से जो हमारी बहन है, आप सब बहनों को कि आप सब जाएं डीपीओ के पास, अपनी समस्या को रखें। आगे कहना चाहेंगे, आंगनबाड़ी बहन है, उन्होंने एक और मैसेज भेजा है, जैसा कि आप देख सकते हो। उनका कहना है, सुधांशु पटेल भाई साहब, हमारे विकास खंड मिर्जापुर जनपद शाहजहांपुर में प्रधानी के चुनाव के लिए बीएलओ में आंगनबाड़ी बहनों की ड्यूटी जबरन लगाई जा रही है। आपसे निवेदन है, कुछ दिन पहले जो लेटर गैर विभागीय कार्य न लिए जाने के संबंध में निकाला गया था, उस लेटर को जो है उनका कहना कि ये भेज दें, उसकी भेजने की कृपा करें। तो ऐसा हम बताएंगे आप सबको कि लेटर की बात रही तो हमारे पास जैसे ही कोई लेटर आते हैं, मैं 1 साल से वीडियो बना रहा हूं, वैसे में वो लेटर बस दिखा देता हूं चैनल पर, उसके बाद में मैं जो है अपना काम हमारा खत्म हो जाता है, फिर हम अपना दूसरा वीडियो बनाते हैं, दूसरा लाते हैं, दूसरे लेटर आते हैं। अब ऐसे में लेटर हम संभाल करके नहीं रखते हैं। और बताना चाहेंगे, हो सकता है हमारे किसी फेसबुक अकाउंट पर पड़ा हो, ये यूट्यूब कम्युनिटी में ही हमने पोस्ट किया हो, क्योंकि फेसबुक पर भी हम डाल दिया करते हैं कुछ ना कुछ लेटर, तो ऐसे में वहां पर आप लोग चाहें तो ढूंढ सकते हैं। और रही बात हमें ढूंढने की, तो 1-1 साल यदि मान लीजिए 4-5-6 महीने हो जाते तो काफी सारी पोस्टें आ जाती हैं उसके ऊपर, तो वो ढूंढना मुश्किल हो जाता है। और रही बात विभागीय कार्यों के लेटर की, तो हो सकता है किसी न किसी भाई के पास हो, और वीडियो यदि आप लोग ढूंढ लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। उन्हें सीधा वीडियो दिखा दीजिए, लेटर उसमें हमने खुद दिखाया है, या आप उनसे बात ही कह दीजिए, तो यहां पर फिर भी आपकी समस्याओं का समाधान नहीं होगा। मैं जानता हूं सिस्टम पूरा करप्ट है, भ्रष्ट है, क्योंकि यहां पर जब लेटर केंद्र सरकार की तरफ से जारी हुआ कि अन्य गैर विभागों के काम आंगनबाड़ी से ना लिए जाए, फिर भी राज्य सरकार धड़ल्ले से करवा रही है, उसमें इंटरफेयर नहीं कर रही है कि गैर विभागों के काम हम इनसे नहीं कराएंगे, निर्वाचन बीएलओ जैसे काम, तो फिर भी उनसे कराए जा रहे हैं। तो यहां पर हम अकेले और आप अकेली कुछ नहीं कर सकते, जब तक हमारी या तो सभी आंगनबाड़ी वर्कर एक मत से आगे नहीं बढ़ती, ये भी हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सी बहनें चाहती हैं बीएलओ की ड्यूटी करना, 4 पैसे मिल जाएंगे, तो काफी समस्या है, जिसके कारण ये यहां पर हम लोग जो है बारीकी से इसको समझ नहीं पा रहे हैं। और यूनियन
वाले भी कुछ अच्छा खास तरीके से इसके लिए प्रयास भी नहीं कर रहे हैं। आगे कहना चाहूंगा, उन्होंने लेटर भी भेजा हमारे पास, जैसा कि आप देख सकते हो, ये रहा राज्य निर्वाचन आयोग का, और ये भरवा करके आंगनबाड़ी की जबरन जो है ड्यूटी बीएलओ में लगाई जा रही है। तो ये समस्या हमारे वहां पर एक आंगनबाड़ी वर्कर की है, जिसे हमारे अनिल कुमार भाई जी ने भी इस मैसेज को हमें फॉरवर्ड किया है और उन्होंने बताया है इन चीजों को लेकर के कि इसके लिए आवाज उठाएं। हमने आवाज तो उठा दी, हमने एक बार नहीं हजारों बार आवाज उठाई है। बीएलओ में ड्यूटी हो, गैर विभागीय कामों की हो, जो वीडियो डेली देखते हैं उनको पता है, लेकिन निष्कर्ष इससे कुछ नहीं निकलता जब तक हम सब बहनें एक मत से और एक राय से एकता के साथ आगे नहीं बढ़ते। तो यहां पर हमें ये चीजों का जो है अभाव है देखने में आता, जिसके चलते हम लोग जो है ऐसे गैर विभागीय कामों को हटा नहीं पा रहे अपने छत के ऊपर से। तो आगे कहना चाहूंगा, ले चलते आगे और आपको बताना चाहेंगे, बोरा ढोने से लेकर सब्जी तक बेच रहे शिक्षा मित्र। शिक्षा मित्रों की यह हालत आज के समय बताई जा रही है कि कोई सब्जी बेच रहा है, कोई बोरा ढो रहा है, कोई दुकान पर बैठा है। तो ऐसे में आप देख सकते हो इस सरकार के आने के बाद क्या क्या हुआ। जब थोड़ा इमेजिन करिए, जब भी आप लोगों की एक अखिलेश सरकार थी, उस टाइम क्या था, प्रेरक चल रहे थे, प्रेरकों के घर भी जो है चल रहे थे, 2-2 हजार दे रहे थे, लेकिन कम से कम कुछ तो आस उम्मीद थी लोगों को। अब यह सरकार आई, प्रेरक भी गए, होमगार्ड्स भी गए, और ऊपर से शिक्षा मित्र जहां थे वहां से यहां आए। हम ये नहीं कहते कि वो सरकार ने अच्छा किया, 2000 ये शिक्षा मित्र पा रहे थे, उनको आप 40,000 दे दोगे, ये उन्होंने भी गलत किया। लेकिन यहां पर सरकार आती है, उसके लिए कुछ तो अच्छा करे, थोड़ा बहुत ला करके छोड़े तब भी ठीक है। और जिस तरह प्रेरक के साथ किया गया वो तो बिल्कुल गलत है कि आप उनको बिल्कुल तरीके से हटा दें। तो ये यहां पर एक मुझे लगता है सरकार ने गलत किया, और नीतियां इनकी हमेशा ही गलत रही हैं। अब आगे आप लोगों को बताना चाहेंगे, जल्दी आपको मिलने वाले एक प्री प्राइमरी के वीडियो को लेकर के, वो आएगा आपका दोपहर तक जल्दी आ जाएगा। और आज ये जो वीडियो था ये खासकर हमने इसीलिए बनाया कि आप लोगों को पता चले कि हमारे सुधांशु पटेल चैनल पर भी एक वीडियो डाला गया है आज 25 फरवरी। ये डाल हमने कल शाम को ही दिया था, रात में लगभग 10 या 11 बजे होंगे। उस टाइम हमने वीडियो एडिट वगैरह नहीं किया था, थंबनेल नहीं बनाई थी, बस डाल दिया था ताकि लोग देखें कितनी तेजी के साथ में ये महोदय जी जो है आवाज आंगनबाड़ी वर्करों की भी उठा रहे हैं सदन में। और इनको जो है फॉरवर्ड भी आप लोग जाकर के सुधांशु पटेल चैनल से करें और वहां पर भी जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें, बेल दबा लें। धन्यवाद।